हेलो एंड वेलकम टू द ज्ञान गैलेक्सी। क्या आपको पता है हृदय की मांसपेशियां कभी थकती नहीं हैं और इसी वजह से लगातार जीवन भर धड़कती रहती हैं। हृदय के कार्यों को देख के लगता है कि वो कभी आराम नहीं करता है, लेकिन अगर मैं आपसे कहूं कि हृदय जितना काम करता है उससे कहीं ज़्यादा आराम करता है, तो क्या आप मेरी बातों पर विश्वास करेंगे? शायद नहीं, लेकिन ये सत्य है। और आज के वीडियो में मैं आपको एक डायग्राम के माध्यम से समझाऊंगा और बताऊंगा कि हृदय कितना देर तक कार्य करता है और कितनी देर तक आराम करता है। इसके साथ ही मैं आपको कुछ और सूचनाएं भी दूंगा, जैसे नब्ज क्या होता है और इसे कहां पे चेक किया जाता है। नब्ज यानी कि जिसे नाड़ी कहते हैं, नाड़ी या फिर पल्स बोलते हैं, ये कहाँ पे इसको चेक करते हैं। इसके अलावा बीपी में हमेशा दो वैल्यू क्यों दिखाया जाता है? बीपी में हम लोग देखे होंगे कि 120/80 दो वैल्यू दिखता है, तो ये 120/80 क्यों दिखाया जाता है? इसके बाद जो लब और डब की जो ध्वनि होती है, ये हमारे हृदय में कहाँ पे उत्पन्न होती है, हृदय के अंदर किस जगह से ये ध्वनि जो है उत्पन्न होती है। और लास्ट में हम आपको ये भी बताएंगे कि ये जो जीवन की पहली ध्वनि होती है, जिसे फर्स्ट साउंड ऑफ लाइफ कहते हैं, ये कब सुनी जा सकती है या भ्रूण की किस अवस्था में हम लोग इस ध्वनि को सुन सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हम लोग आज के वीडियो में समझेंगे। सबसे पहले हम लोग समझते हैं हृदय का स्पंदन या धड़कन, जिसे हम लोग हार्ट बीट भी कहते हैं। तो ये हार्ट बीट क्या होता है, सबसे पहले हम लोग इसको समझ लेते हैं। तो जैसे कि हम लोग पहले वीडियो में ही हम लोगों ने पढ़ा था कि हार्ट जो होता है वो सिकुड़ता और फैलता रहता है, उसमें एक क्रिया जो है लगातार और नियमित रूप से चलती रहती है। तो सिकुड़ने और फैलने की जो क्रिया होती है हमारे हार्ट की, उसी को हम लोग धड़कन कहते हैं या हार्ट बीट कहते हैं। इसको हृदय का स्पंदन भी कहा जाता है। तो जो हार्ट बीट होता है ये व्यक्तियों में या मनुष्यों में 72 बीट प्रति मिनट होता है, यानी कि सभी व्यक्तियों में ये 72 बार 1 मिनट में धड़कता है। इसके अलावा जो ये हार्ट बीट होता है इसमें दो अवस्थाएं होती हैं। जो पहली अवस्था होती है इसको हम लोग सिस्टोल बोलते हैं, इस अवस्था को हम लोग सिस्टोल बोलते हैं। तो सिस्टोल पहली अवस्था होती है और दूसरी जो अवस्था होती है वो डायस्टोल होती है। तो सिस्टोल और डायस्टोल क्या होते हैं? तो हमारा हार्ट जब सिकुड़ता है उसको हम लोग सिस्टोल कहते हैं। इसे हम लोग प्रकुंचन भी बोलते हैं, प्रकुंचन हिंदी में हम लोग इसे प्रकुंचन बोलते हैं। और डायस्टोल को हम लोग प्रसारण बोलते हैं हिंदी में। तो हृदय के फैलाव को हम लोग डायस्टोल बोलते हैं और हृदय के प्रकुंचन को या फिर सिकुड़ने को हम लोग सिस्टोल बोलते हैं। जो सिस्टोल होता है ये हृदय के कार्य की अवस्था होता है, इसमें हमारा हृदय जो है अपना कार्य करता है और इस अवस्था में हृदय जो है आराम करता है। डायस्टोल की अवस्था में हृदय आराम करता है और सिस्टोल में कार्य करता है। सिस्टोल की जो अवस्था होती है इसमें जो रुधिर होता है, रुधिर को पंप किया जाता है, यानी कि हृदय से रक्त को धमनी में पंप किया जाता है, धमनियों में रक्त को पंप कर दिया जाता है। इसके अलावा जो डायस्टोल की जो अवस्था होती है इसमें सिराओं से जो ब्लड होता है वो हमारे हृदय में आता है और हम लोगों के हृदय में जैसे ही रक्त आएगा उसके बाद जब हृदय हम लोगों का सिकुड़ेगा तो उस सिकुड़ने की अवस्था में हृदय से रक्त को धमनियों में पंप कर दिया जाता है। तो ये दोनों अवस्थाएं जो है हम लोगों के हार्ट में बराबर चलती रहती हैं और इसी को हार्ट बीट कहते हैं। सिस्टोल की अवस्था में हृदय का जो आयतन होता है ये थोड़ा सा कम हो जाता है, आयतन घट जाता है। सिस्टोल की अवस्था में आयतन जो है घट जाता है या कम हो जाता है। और जो डायस्टोल होता है, डायस्टोल में जो है आयतन इसका वो बढ़ जाता है, आयतन जो है बढ़ जाता है। जैसे कि इसके नाम से ये स्पष्ट हो रहा है, जैसे प्रसारण है, प्रसारण का मतलब कि फैला हुआ,
तो हृदय का जब फैलाव होगा तो उसमें हृदय का जो आयतन होगा वो बढ़ जाएगा, लेकिन जब संकुचन होगा या दबाव होगा तो उस स्थिति में हृदय का आयतन जो है कम हो जाएगा। तो ये दो अवस्थाएं हम लोगों के धड़कन में हमेशा चलती रहती हैं। इसके अलावा जो ये हार्ट बीट होता है सभी जीवों में एक समान नहीं होता, यानी कि 72 बार प्रति मिनट सभी जीवों में हार्ट नहीं धड़कता है। कुछ जीव ऐसे भी होते हैं जिसमें ये हार्ट बीट ज़्यादा होता है और कुछ जीव ऐसे भी होते हैं जिसमें हार्ट बीट कम होता है। तो ये किस चीज़ों पे निर्भर करता है? तो किसी भी जीव का जो हार्ट बीट होता है वो उसके बॉडी साइज पे निर्भर करता है, यानी कि जो हार्ट बीट होता है ये उस जीव के बॉडी साइज पे निर्भर करता है। हार्ट बीट इक्वल टू या हार्ट बीट बराबर है 1 में बॉडी साइज। बॉडी साइज, अगर किसी जीव का बॉडी साइज ज़्यादा है तो उसका हार्ट बीट जो होगा वो कम होगा, और अगर किसी जीव का बॉडी साइज कम है तो हार्ट बीट ज़्यादा होगा। जैसे अगर हम लोग हाथी को देखें तो हाथी का साइज जो होता है बहुत ज़्यादा होता है। हाथी जो है साइज में बहुत बड़ी होती है, इसीलिए इसका जो हार्ट बीट होता है वो 7 बीट प्रति मिनट होता है, यानी कि उसका हार्ट जो होता है 7 बार प्रति मिनट धड़कता है। लेकिन अगर हम लोग चूहे को देखें तो चूहे की जो साइज होती है वो बहुत छोटी होती है, इसलिए इसमें जो हार्ट बीट होता है वो 300 बीट होता है, यानी कि 300 बार उसका हार्ट जो होता है 1 मिनट में धड़कता है। तो ये हार्ट बीट होता है उसके साइज पे, उस जीव के साइज पे, उसके बॉडी साइज पे निर्भर करता है। इसके अलावा जो हार्ट बीट होता है वो बुजुर्गों में कम होता है। जो बुजुर्ग लोग होते हैं तो बुजुर्गों में हार्ट बीट जो होता है कम होता है, लेकिन बच्चों में अगर देखा जाए तो बच्चों में ज़्यादा होता है। बच्चों में हार्ट बीट ज़्यादा होता है। किसी भी बच्चे को अगर हम लोग चेक करें या फिर बुजुर्ग को चेक करें, दोनों को अगर साथ में रख के उसका हार्ट बीट चेक करके मिलाया जाए तो हम लोग पाएंगे कि जो बुजुर्ग लोग होते हैं या जो बूढ़े लोग होते हैं उसमें हार्ट बीट जो होता है कम होता है बच्चों की अपेक्षा। इसके अलावा जो महिलाएं होती हैं तो महिलाओं में जो हार्ट बीट होता है वो ज़्यादा होता है पुरुषों की अपेक्षा। पुरुषों की अपेक्षा ज़्यादा होता है। पुरुषों की अपेक्षा हार्ट बीट ज़्यादा होता है महिलाओं में। इसके बाद हम लोग समझते हैं ये जो हार्ट बीट 72 बार प्रति मिनट होता है, अगर इसकी संख्या बढ़ जाए तो उसको हम लोग क्या कहते हैं? यानी कि अगर मनुष्य में हार्ट बीट की संख्या बढ़ जाती है तो उसको हम लोग टैकीकार्डिया बोलते हैं। जब हार्ट बीट की संख्या बढ़ती है तो उसे हम लोग टैकीकार्डिया बोलते हैं। टैकीकार्डिया। और अगर हार्ट बीट की संख्या अगर सामान्य से कम हो जाती है तो उसे हम लोग ब्रैकीकार्डिया बोलते हैं। ब्रैकीकार्डिया। इसके अलावा अगर हार्ट बीट इरेगुलर हो जाए या फिर अनियमित हो जाए तो उसे हम लोग एरिथमिया बोलते हैं। यानी कि एरिथमिया में व्यक्ति का जो हार्ट बीट होता है कभी ज़्यादा हो जाएगा और कभी कम हो जाएगा, तो दोनों क्रियाएं एक साथ होती हैं। यानी कि उस व्यक्ति का जो हार्ट होता है वो कभी ज़्यादा धड़केगा और कभी कम धड़केगा। इस हृदय का हार्ट बीट अनियमित होना इरेथमिया कहलाता है, तो इसे हम लोग इरेथमिया कहते हैं। इरेथमिया। तो ये रही हम लोगों के हार्ट बीट से संबंधित कुछ बहुत ही ज़रूरी और महत्वपूर्ण बातें। तो अब हम लोग समझते हैं नब्ज। नब्ज क्या होता है? नब्ज को हम लोग नाड़ी भी बोलते हैं। नाड़ी, जैसे नाड़ी चेक करना, नाड़ी दर, ये वगैरह वगैरह हम लोग जो शब्द सुने हैं ये सब नब्ज, नाड़ी और पल्स सब चीज़ें एक ही होती हैं। इसको हम लोग पल्स भी बोलते हैं। इंग्लिश में हम लोग इसे पल्स बोलते हैं। तो ये पल्स क्या होता है या नब्ज क्या होता है? तो
हृदय का जब धड़कन होता है या हृदय स्पंदन करता है या हार्ट बीट जब चलती है, तो इसके वजह से व्यक्ति के धमनियों में कुछ हलचल पैदा होती है। जो धमनी जो रक्त को हृदय से लेके शरीर के अंगों में जाती है, उन धमनियों में थोड़ी सी हलचल होती है। उसी हलचल को हम लोग नब्ज बोलते हैं। इस नब्ज को हम लोग चेक कर सकते हैं। नब्ज को हम लोग रेडियस आर्टरी में चेक कर सकते हैं। नब्ज या फिर पल्स जब भी चेक होता है वो सिर्फ रेडियस आर्टरीज में ही चेक होता है। ये रेडियस आर्टरी कहाँ पाई जाती है, इसको भी हम लोग समझ लेते हैं, क्योंकि ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट चीज़ है। नब्ज अगर हम लोगों को चेक करना होगा तो हम किसी के शरीर में नब्ज कैसे चेक करेंगे? तो नब्ज चेक करने के लिए हम लोग रेडियस आर्टरी को खोजेंगे। तो ये रेडियस आर्टरी कहाँ पे होती है? रेडियस आर्टरी जो होती है हम लोगों के हाथों में पाई जाती है। जैसे हम लोगों का हाथ है, तो अगर जैसे मैंने ये अपना बायां हाथ निकाला है, तो बायां हाथ का ये वाला जो पोर्शन है ये पंजा है, और पंजे में ये अंगूठा है। अंगूठा जो इधर से आकर के कलाई में जहाँ पे जुड़ा हुआ है, तो कलाई वाला जो पोर्शन है, इस कलाई वाले पोर्शन के जस्ट पास यहाँ पे अगर हम दूसरे हाथ का अंगूठा यहाँ पे रखें ऐसे और थोड़ा हल्का सा प्रेस करें, तो हमें नब्ज चलती हुई महसूस होती है। यानी कि ऐसा महसूस होगा जैसे कोई चीज़ अंदर से धक्का मार रही हो। यानी कि जब हम लोगों का हार्ट ब्लड को पंप करता है, तो उसका प्रेशर जो होता है वो धमनियों पे पड़ता है, और वही नब्ज के रूप में हमें महसूस होता है। तो नब्ज अगर हम लोगों को देखना होगा, तो हम लोग इसी अंगूठे के पास, जहाँ पे अंगूठा कलाई से जुड़ता है, उसी के पास अगर दूसरे हाथ का अंगूठा ले करके अगर हम लोग वहाँ पे टच करें और हल्का सा प्रेस करें, तो वो नब्ज हमें चलता हुआ महसूस हो जाएगा। आप चाहें तो इसे अभी तुरंत चेक कर सकते हैं। तो आइए समझते हैं हम लोग ब्लड प्रेशर। ब्लड प्रेशर क्या होता है? तो ब्लड प्रेशर जैसे कि इसके नाम से यह स्पष्ट हो रहा है कि खून का प्रेशर या खून का दबाव। तो खून का दबाव कहाँ पे होता है? खून का दबाव होता है हम लोगों के धमनियों के दीवारों पे। यानी कि जब हार्ट ब्लड को धमनियों में पंप करता है, तो वो ब्लड हम लोगों के धमनियों की दीवार पे थोड़ा सा दबाव डालता है। उसी दबाव को हम लोग ब्लड प्रेशर कहते हैं। इस ब्लड प्रेशर को हम लोग सिर्फ धमनी में चेक कर सकते हैं, सिर्फ धमनी में चेक कर सकते हैं। और वो कौन सी धमनी है जिसमें हम लोग इस ब्लड प्रेशर को चेक कर सकते हैं? तो वो धमनी है ब्रैकियल आर्टरी। ब्रैकियल आर्टरी। इस ब्रैकियल आर्टरी में हम लोग ब्लड प्रेशर को चेक कर सकते हैं। ये ब्रैकियल आर्टरी कहाँ होती है? ब्रैकियल आर्टरी हम लोगों के कंधे के पास से या कंधे से होते हुए जो धमनी निकल करके हमारे बाहों में आती है, उसी धमनी को हम लोग ब्रैकियल आर्टरी कहते हैं। एक मोटी सी धमनी होती है हम लोगों के बाह में, इस वाले पोर्शन पे एक मोटी धमनी होती है। इसी धमनी का नाम है ब्रैकियल आर्टरी, और इसी ब्रैकियल आर्टरी में हम लोग ब्लड प्रेशर को चेक कर सकते हैं। जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा कि डॉक्टर लोग एक यंत्र रखते हैं जिससे कि वो लोग ब्लड प्रेशर मापते हैं। उस यंत्र में एक पट्टेनुमा होता है, और उसको इस बाह में ले आकर के कस देते हैं। इधर से मोड़ करके बाह में कस देंगे अच्छी तरीके से। इसके बाद एक हवा भरने वाला होगा, उसी से हवा भरते हैं, और यहाँ पे थोड़ा सा दबाव महसूस होता है। और जब हवा को छोड़ते हैं वो लोग, तो उस मशीन में कुछ रीडिंग्स देखते हैं। उसी रीडिंग्स के आधार पे वो लोग पता लगाते हैं कि ब्लड प्रेशर कितना है। तो ब्लड प्रेशर में हमेशा दो चीज़ें दिखाई पड़ती हैं। यानी कि जब किसी का ब्लड प्रेशर अगर नॉर्मल होता है, तो उस ब्लड प्रेशर को हम लोग 120/80 mmHg नापते हैं। जो mmHg जो है, ये प्रेशर को मापने की इकाई है। यानी कि किसी प्रेशर को मापा जाता है तो mmHg में माप सकते हैं। तो ये इकाई है प्रेशर को मापने की। तो हम लोगों के रुधिर में, हम लोगों के धमनियों में ही ब्लड प्रेशर को मापा जा सकता है। और धमनी में ब्लड प्रेशर को जब मापते हैं तो इसमें दो वैल्यू निकल के आती है, 120 और 80। तो ये दो वैल्यू क्यों निकल के आती है? यानी कि दो वैल्यू को क्यों लिखा जाता है?
ब्लड का प्रेशर दो ध्रुवों में क्यों होता है? तो जब भी हम लोग ब्लड प्रेशर मापते हैं तो ब्लड प्रेशर की दो सीमाएं होती हैं, एक उच्च सीमा होती है और एक निम्न सीमा होती है। ब्लड प्रेशर की दो सीमा होती है, एक होती है उच्च सीमा और एक होती है निम्न सीमा। तो निम्न सीमा उच्च सीमा जो होती है ये सिस्टोल की अवस्था में पता चलता है। सिस्टोल में जैसे कि हम लोगों ने पढ़ा है, अभी हार्ट बीट में हम लोगों ने पढ़ा है कि उसकी दो अवस्थाएं होती हैं, एक सिस्टोल होती है और एक डायस्टोल होती है। तो वही सिस्टोल होता है यहाँ पे भी। तो सिस्टोल की अवस्था में जो ब्लड प्रेशर होता है उसे हम लोग उच्च सीमा कहते हैं, और जो डायस्टोल की अवस्था में जो ब्लड प्रेशर दिखाई पड़ता है उसे हम लोग निम्न सीमा कहते हैं। तो उच्च सीमा में ब्लड प्रेशर 120 आता है, 120 mm Hg आता है, और डायस्टोल में 80 mm Hg आता है। तो ये दो सीमाएं क्यों होती हैं, किन आधार पे इनको अलग अलग हम लोग 120 और 80 लिखते हैं? हार्ट बीट में हम लोगों ने पढ़ा है कि हार्ट बीट की दो अवस्थाएं होती हैं, एक सिस्टोल की अवस्था होती है और एक डायस्टोल की अवस्था होती है। सिस्टोल की अवस्था में हार्ट जो है रुधिर को पंप करता है धमनियों में, और डायस्टोल की अवस्था में रुधिर शिराओं से हार्ट में आता है। तो जो पहली अवस्था है, जो सिस्टोल की अवस्था है, इसमें जो है उच्च सीमा दिखाई पड़ती है, और उच्च सीमा में हार्ट जो होता है रुधिर को धमनियों में पंप करता है। तो जब पंप करता है उस टाइम पे रुधिर यानी कि धमनी में जो ब्लड का प्रेशर होता है वो ज़्यादा होता है। यानी कि जब हार्ट रुधिर को धमनियों में पंप करता है उस टाइम पे धमनियों में ब्लड का प्रेशर ज़्यादा होता है। उसी ज़्यादा प्रेशर को हम लोग 120 mm Hg कहते हैं। और जब हमारा जो हार्ट होता है, जब डायस्टोल की अवस्था में जब होता है, इस अवस्था में जब धमनियों में ब्लड का प्रेशर मापा जाता है तो वो 80 निकल के आता है। यानी कि इस अवस्था में जो ब्लड का प्रेशर होता है थोड़ा सा कम हो जाता है। तो दो अवस्थाएं हैं, सिस्टोल और डायस्टोल। तो सिस्टोल की अवस्था में जो ब्लड प्रेशर होता है वो ज़्यादा होता है, और डायस्टोल की अवस्था में जो ब्लड प्रेशर होता है वो कम होता है। इसी को हम लोग दो रूपों में लिखते हैं, और इसीलिए जो नॉर्मल व्यक्ति का जो ब्लड प्रेशर होता है वो 120/80 mm Hg होता है। इसके अलावा मनुष्य में अगर बीपी बढ़ता है या ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है तो उसका हार्ट बीट जो होता है वो ऑटोमेटिकली बढ़ जाता है। यानी कि बीपी बढ़ने से ही उस व्यक्ति का हार्ट बीट भी बढ़ जाता है। लेकिन अगर किसी व्यक्ति का हार्ट बीट बढ़ता है तो कोई ज़रूरी नहीं है कि उसका बीपी भी बढ़ा हुआ हो या ब्लड प्रेशर बढ़ा हुआ हो। जैसे हम लोग दौड़ के आते हैं अगर कहीं से, तो उस टाइम पे हम लोगों का जो हार्ट बीट होती है वो बहुत ज़्यादा होती है, लेकिन जो ब्लड प्रेशर अगर उस समय अगर हम लोग मापेंगे धमनियों में तो ब्लड प्रेशर जो है नॉर्मल रहेगा। तो बीपी बढ़ने से हार्ट बीट तो बढ़ता है, लेकिन हार्ट बीट के बढ़ने से बीपी सामान्यतः अप्रभावित होती है। जो ब्लड प्रेशर होता है, ये ब्लड प्रेशर सोडियम आयन की मात्रा अगर हम लोगों के शरीर में ज़्यादा हो जाए, सोडियम आयन की मात्रा अगर शरीर में ज़्यादा हो जाए तो भी ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है। इसके अलावा वृद्धि हार्मोन्स या ग्रोथ हार्मोन्स जिसे बोलते हैं हम लोग, इस ग्रोथ हार्मोन्स के बढ़ने से भी हम लोगों का जो ब्लड प्रेशर होता है वो बढ़ जाता है। यानी कि वृद्धि हार्मोन्स के बढ़ने से हम लोगों के शरीर का जो ब्लड प्रेशर होता है वो बढ़ जाता है, वो ज़्यादा हो जाता है। तो दो चीज़ें हम लोगों के ब्लड प्रेशर को बढ़ा देती हैं, सोडियम आयन और वृद्धि हार्मोन्स। आइए अब समझते हैं हृदय चक्र को। हृदय चक्र का मतलब कि कार्डिक साइकिल, जिसे कार्डिक साइकिल भी इंग्लिश में बोला जाता है, ये क्या होता है? तो जो ये हम लोगों का हृदय का जो स्पंदन होता है या जो हार्ट बीट होता है, हार्ट बीट में जितना समय लगता है, हार्ट बीट में जितना समय लगता है ठीक उतना ही समय हम लोगों के हृदय चक्र में भी लगता है। यानी कि कार्डिक साइकिल में भी हम लोगों के उतना ही समय लगता है। यानी कि व्यक्ति के जो सामान्य व्यक्ति होता है उसमें हार्ट जो होता है वो 72 बार प्रति मिनट धड़कता है। यानी कि हार्ट बीट जो होती है वो 72 बार
1 मिनट में होती है। 1 मिनट का मतलब होता है कि 60 सेकेंड में, 60 सेकेंड में व्यक्ति का हृदय जो होता है 72 बार धड़कता है। अगर एक धड़कन का समय निकाला जाए तो एक धड़कन का निकालने के लिए हम लोग इस 60 में 72 से भाग करना पड़ेगा। जब 60 में 72 से भाग करेंगे हम लोग तो वो समय निकल के आएगा 0.8 सेकेंड। 0.8 सेकेंड का समय निकल के आएगा। और इस सेकेंड में यानी कि 0.8 सेकेंड की जो अवस्था होती है, इसी में हम लोगों का एक हार्ट बीट भी पूरा होता है और इसी समय में हम लोगों का एक कार्डिक साइकिल भी पूरा होती है। तो कार्डिक साइकिल और हार्ट बीट में जो समय लगता है वो दोनों समान लगता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि दोनों एक चीज़ें हैं। दोनों दो चीज़ें होती हैं। जो हार्ट बीट होता है इसमें एक सिस्टोल और एक डायस्टोल, ये दोनों मिलते हैं तो एक हार्ट बीट बनता है, एक हार्ट बीट बनता है। और एक जो हार्ट बीट होता है, एक हार्ट बीट की जो पूरी क्रिया विधि होती है यही कहलाता है हम लोगों का हृदय चक्र। तो एक सिस्टोल और एक डायस्टोल दोनों से मिलकर के हमारा ये हार्ट बीट बनता है। और ये हार्ट बीट जो होता है इसकी जो पूरी क्रिया विधि जो होती है, इस क्रिया विधि को हम लोग हृदय चक्र कहते हैं। तो हृदय चक्र में कौन कौन सी क्रिया विधि है हम लोग उसको एक डायग्राम के माध्यम से समझते हैं। जैसे हम लोगों का जो हार्ट होता है वो 4 भागों में बटा होता है, यानी कि हम लोगों के हार्ट में 4 खाने होते हैं या 4 चैम्बर होते हैं। ये जो ऊपर के चैम्बर होते हैं इसे हम लोग अलिंद बोलते हैं। यहाँ से लेकर के जो ये चैम्बर होते हैं, जैसा कि हम लोग हृदय की जो पहला वीडियो हम लोगों ने पढ़ा था हृदय के बारे में, उसमें हम लोगों ने जाना था कि ये जो 2 चैम्बर होते हैं इसे हम लोग अलिंद बोलते हैं और नीचे के जो 2 चैम्बर होते हैं इसे हम लोग नीलय बोलते हैं। यहाँ से हम लोगों के हार्ट में या अलिंद में शिराएँ आके मिलती हैं और ब्लड को लेके आती हैं और हार्ट में पहुँचाती हैं। यहाँ पे एक वाल होता है जिसे हम लोग कस्पिड वाल बोलते हैं और यहाँ पर भी एक वाल होता है। दोनों नीलयों में भी एक वाल होता है नीचे की साइड में, जिसे हम लोग सेमी लूनर वाल बोलते हैं। तो ये कस्पिड वाल होते हैं और ये सेमी लूनर वाल होते हैं। इसके बाद यहाँ से हम लोगों के हार्ट से ब्लड निकल करके पूरे बॉडी में पहुँचाया जाता है। तो ये रही हम लोगों के हार्ट की संरचना। इसमें हम लोग समझते हैं कि जो ये हम लोगों का हार्ट का जो ऊपरी हिस्सा होता है जिसे हम लोग अलिंद बोलते हैं, ये अलिंद जो होता है ये सबसे पहले जो है हार्ट में संकुचित होता है, यानी कि सिकुड़ता है। इसके जब सिकुड़ने का सीमा ख़त्म हो जाता है, टाइम ख़त्म हो जाता है, इसके बाद हम लोगों का जो नीलय होता है ये सिकुड़ता है। यानी कि बारी बारी से हम लोगों के हार्ट का ये दोनों पोर्शन सिकुड़ता है। पहले अलिंद सिकुड़ता है, इसके बाद नीलय सिकुड़ता है। तो अलिंद में 2 अवस्थाएं होती हैं। अलिंद में 2 अवस्थाएं होती हैं जिसमें कि एक अलिंद में 2 अवस्थाएं होती हैं। एक होता है एट्रियल सिस्टोल और एक होता है एट्रियल डायस्टोल। इसी तरह नीलय में भी 2 अवस्थाएं होती हैं। नीलय में भी 2 अवस्थाएं होती हैं, वेंट्रिकल सिस्टोल और वेंट्रिकल डायस्टोल। तो जो हम लोगों का हार्ट होता है, हार्ट का जो अलिंद वाला पोर्शन होता है, ये जब इसकी जो सिकुड़ने की जो अवस्था होती है वो मात्र 0.1 सेकेंड के लिए ये सिकुड़ता है। हम लोगों ने अभी पढ़ा है कि हम लोगों का जो हृदय साइकिल जो होता है, हृदय चक्र जो होता है और हार्ट बीट होता है वो 0.8 सेकेंड का होता है। यानी कि 0.8 सेकेंड में ही हम लोगों का हार्ट साइकिल पूरी होती है या हृदय चक्र पूरा होता है 0.8 सेकेंड में। तो जो अलिंद होता है वो 0.1 सेकेंड के लिए सिकुड़ता है और 0.7 सेकेंड ये आराम करता है, यानी कि ये फैलाव की अवस्था में होता है। और जो नीलय होता है ये सिर्फ 0.3 सेकेंड के लिए सिकुड़ता है और 0.5 सेकेंड तक ये आराम करता है। 0.5 सेकेंड तक हम लोगों का नीलय आराम करता है। तो ये 2 अवस्थाएं होती हैं। इसको हम लोग एक डायग्राम के माध्यम से समझते हैं। जैसे
मान लीजिए कि ये अलिंद का हृदय चक्र है, यानी कि जो 0.8 सेकेंड का जो समय है अलिंद उसमें कैसे अपना क्रिया करता है, इसको हम लोग इस डायग्राम के माध्यम से समझते हैं। देखिए ये अलिंद का जो 0.8 सेकेंड का जो समय होता है वो यहाँ से शुरू होता है, यहाँ से यहाँ तक की अवधि जो होती है 0.1 होती है, फिर यहाँ से 0.2, यहाँ तक अवधि 0.3, 0.4, यहाँ पे है 0.5, यहाँ पे 0.6 और 0.7 और यहाँ पे है 0.8, यानी कि 0.8 तक की अवधि जो को हमने एक डायग्राम के माध्यम से दर्शा दिया है। इसमें जो हम लोगों का अलिंद होता है वो सिस्टोल की अवस्था जो पाई जाती है वो मात्र 1 सेकेंड के लिए धड़कता है, और ये धड़कन जो होती है यहाँ पे होती है। हम इसको एक नीले वाले को और अलिंद को दोनों को हम लोग एक साथ समझेंगे। सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि जो हम लोगों का अलिंद है वो सिर्फ 0.1 सेकेंड के लिए यहाँ पे धड़कता है, यहाँ पे संकुचित होता है। हम लोगों का अलिंद सिर्फ 0.1 सेकेंड के लिए संकुचित होता है, और जो नीले होता है, नीले का डायग्राम हम यहाँ पे बना दे रहे हैं। ये हम लोगों का नीले का हृदय चक्र है, इसमें जो 0.8 सेकेंड की जो अवधि होती है इसको हम 8 बराबर भागों में बांट देते हैं। 8 बराबर भागों में इस अवधि को हम बांट देते हैं। यहाँ पे हो गया 0.1, 0.2, 0.3, 0.4, 0.5, 0.6, 0.7 और यहाँ पे 0.8। इसमें नीले जो है 0.3 सेकेंड के लिए 0.3 सेकेंड के लिए सिकुड़ता है। तो जैसे ही अलिंद का सिकुड़न का जो अवस्था खत्म होता है तो यहाँ से स्टार्ट होता है नीले के सिकुड़ने की अवस्था, या जो नीले के सिकुड़ने की जो अवधि होती है अलिंद के जस्ट बाद शुरू होती है। तो यहाँ से यानी कि इस खाने को छोड़ करके यहाँ से हम लोग नीले के सिकुड़ने की या इसके कार्य करने की अवधि जो है यहाँ पे हम दर्शा रहे हैं। इस अवस्था में हम लोगों का नीले जो है कार्य करता है 0.3 सेकेंड तक, यानी कि 0.8 सेकेंड में से अगर 0.5 अगर हम माइनस करें तो 0.3 सेकेंड बचेगा, जिस अवधि में हम लोगों का नीले जो है कार्य करता है या सिकुड़ता है। तो ये 2 फिगर जो है हम लोगों ने यहाँ पे बनाया। एक तीसरा फिगर हम बना रहे हैं, ये है हमारा अलिंद का पोर्शन और ये है हमारे नीले का हिस्सा। ये 2 पोर्शन हमने दिखाया है। ये जो मोटा बाहरी वाला जो हिस्सा है नीले को दर्शा रहा है, जो अंदर वाला हिस्सा है ये अलिंद को दर्शा रहा है। इसकी जो कार्डिक साइकिल की जो अवस्था है हम लोग जो है इसको 8 भागों में बांट रहे हैं, यानी कि 0.8 को हम लोग 8 भागों में बांटेंगे, बराबर बराबर भागों में। अब यहाँ पे हम लोग समझेंगे कि हृदय की जो चक्र होता है, कार्डिक साइकिल जो होती है वो कहाँ से शुरू होती है। तो सबसे पहले जो हृदय का जो ये नीले वाला हिस्सा होता है, यहाँ पे जब उसका सिकुड़ने का अवस्था खत्म होता है, देखिए यहाँ पे ये सिकुड़ा हुआ होता है, यहाँ से लेकर के यहाँ तक सिकुड़ता है। तो यहाँ पे जब सिकुड़ने की अवस्था खत्म होती है तो वहीं से हम लोगों को कार्डिक साइकिल शुरू होती है। कार्डिक साइकिल का मतलब कि एक स्पंदन की समाप्ति से लेकर के दूसरे स्पंदन की समाप्ति तक की जो अवधि होती है वही हम लोगों के हृदय की कार्डिक साइकिल होती है या हृदय चक्र होता है। तो हम लोगों का जो हार्ट का जो नीले वाला पोर्शन होता है, यहाँ पे इसका सिकुड़न खत्म होता है, यहाँ से शुरू होता है और आते जाते यहाँ पे इसका सिकुड़ने की जो अवस्था होती है वो ख़त्म हो जाती है। और जब इसकी अवस्था ख़त्म हो जाती है तो यहाँ से शुरू होता है हृदय के डायस्टोल की अवस्था, यहाँ से लेकर के 0.2 तक, यानी कि 0.2 तक की जो अवधि होती है इसमें हम लोगों के हृदय का जो नीले वाला पोर्शन होता है ये फैलता है। और इस फैलाव की अवस्था में क्या होता है कि हम लोगों के हृदय का जब नीले फैलता है उस अवधि में जो ये अलिंद होता है इसमें ब्लड का प्रेशर थोड़ा सा ज़्यादा हो जाता है,
क्योंकि ये पहले से ही फैलाव की अवस्था में रहता है। देखिए अब जो हम लोगों का अलिंद होता है यहीं से बस सिर्फ इतने सेकेंड के लिए ये सिकुड़ा हुआ है, इसके बाद ये फैला है। तो जब ये फैलता है तो इसमें ब्लड आकर के ऊपर से आकर के इसमें भरता रहता है। तो जब तक हम लोगों का ये नीले यहाँ तक सिकुड़ा रहता है तब तक काफ़ी मात्रा में ब्लड यहाँ पे भर जाता है। लेकिन जब हम लोगों के हार्ट का नीले का जो पोर्शन होता है वो यहाँ से जब फैलने का जो अवस्था जब शुरू होता है इसका, तो उस स्थिति में जो यहाँ का ब्लड प्रेशर होता है अलिंद का वो ज़्यादा हो जाता है, ब्लड प्रेशर थोड़ा बढ़ जाता है। और जब ये फैलता है तो इसमें ब्लड प्रेशर जो है घट जाता है। जब इसका ब्लड प्रेशर घटता है तो ये जो कपाट होते हैं, जो कस्पिड वाल होते हैं, ये खुल जाते हैं। जैसे ये नीले 0.2 सेकेंड तक फैलेगा उसी समय जो ये कपाट होते हैं ये खुल जाएंगे। जब कपाट खुल जाता है तो उस समय इसमें जो ब्लड होता है तुरंत आकर के इस नीले वाले पोर्शन में भर जाता है। जब नीले के पोर्शन में ब्लड आके भर जाता है तो उस समय वो सिर्फ 70% तक ही भरता है। 0.2 से लेकर के 0.4 तक की अवधि तक जब नीले और ज़्यादा फैलता है तो जो यहाँ से ब्लड आता है डायरेक्ट यहाँ न रुक करके डायरेक्ट इस नीले में आ जाता है। इस तरह 5% और ब्लड आता है और 70 से 75% जो है हिस्सा जो है इसका यहाँ पे भर जाता है नीले का। इसके बाद अलिंद की जो सिकुड़ने की अवस्था होती है वो 0.4 से लेकर के 0.5 तक की अवधि तक का होता है। इस फिगर में जो कि दिखाया गया है, इस फिगर में अलिंद जो है 0.4 से लेकर के 0.5 तक की अवधि तक ये सिकुड़ा है। तो इस सिकुड़ने की वजह से जो नीले का हिस्सा है वो पूरा 100% भर जाता है। यानी कि जो बचा खुचा ब्लड इसमें होता है, जैसे ही ये सिकुड़ेगा तो ब्लड जो है यहाँ से निकल करके कस्पिड वाल के माध्यम से इसमें आके भर जाएगा। जैसे ही ये नीले भरता है उसी समय अब इसमें जो है ब्लड का प्रेशर ज़्यादा हो जाता है। जब ब्लड प्रेशर ज़्यादा हो जाता है तो ब्लड जो है इसमें न जाने पाए, तुरंत जो है ये कस्पिड वाल जो होते हैं बंद हो जाते हैं। जब कस्पिड वाल बंद हो जाते हैं तो ब्लड का प्रेशर और इस नीले के संकुचन के वजह से ये जो सेमी लूनर वाल होते हैं, सेमी लूनर वाल खुल जाते हैं और ब्लड जो है पूरे शरीर में पंप कर दिया जाता है। तो 0.5 से लेकर के 0.8 सेकेंड की जो अवधि होती है, इस अवधि में हम लोगों का नीले जो होता है सिकुड़ता है और ब्लड को पंप करता है हम लोगों के पूरे शरीर में। तो इस फिगर में हम लोग उस चीज़ को हम लोग समझ लेते हैं। 0.1, 0.2, 0.3, 0.4, 0.5 तक की अवधि, 0.6, 0.7 और 0.8। तो हम लोगों का जो अलिंद होता है वो कहाँ पे सिकुड़ता है? 0.4 से लेके 0.5। इस फिगर में जो मैंने बनाया है 0.4 से लेकर के 0.5 की अवधि होता है। तो ये नीचे वाला जो अंदर वाला हिस्सा है अलिंद का है। तो यहाँ से यहाँ तक की जो अवधि है ये अलिंद की है सिकुड़ने वाली अवधि। यानी कि इस अवस्था में हम लोगों का अलिंद सिकुड़ता है। जैसे ही इसके सिकुड़ने का कार्य पूरा होता है वैसे ही हम लोगों के नीले का कार्य चालू हो जाता है। यानी कि वो अब यहाँ से नहीं सिकुड़ेगा, वो यहाँ से सिकुड़ना चालू करता है। इस वाले पोर्शन से हम लोगों का नीले जो है सिकुड़ना चालू करता है और ये 0.5 से लेकर के 0.8 तक की अवधि तक सिकुड़ता रहता है। तो ये वाला पोर्शन जो है हम लोगों के नीले का है। और जो ये वाला हिस्सा है ये ज्वाइंट रूप से दोनों का डायस्टोल है। ये तो हम लोग सिस्टोल देख चुके हैं हम लोग, लेकिन ये डायस्टोल है। डायस्टोल की अवस्था में दोनों फैलते हैं। यानी कि हार्ट जो नीले वाला पोर्शन है, नीले वाला ये भी फैलना स्टार्ट होता है और जो हार्ट वाला होता है वो तो यहीं से फैलना स्टार्ट होता है। तो ये ज्वाइंट डायस्टोल इसको हम लोग बोल सकते हैं, इसको हम लोग ज्वाइंट डायस्टोल बोल सकते हैं। तो ज्वाइंट डायस्टोल की जो अवस्था होती है यहाँ तक होती है। यानी कि इसमें जो है इस अवस्था में 0.1 से लेकर के 0.4 तक की अवधि तक दोनों जो है फैलते हैं। हमारा अलिंद और हमारा नीले दोनों फैलते हैं और ये ज्वाइंट डायस्टोल की अवस्था होती है। और जो ये अवस्था होती है ये अलिंद का सिस्टोल का अवस्था होता है और ये नीले का सिस्टोल का अवस्था होता है।
ये 0.1 के लिए अलिंद सिकुड़ता है और 0.3 सेकंड के लिए हम लोगों का नीले सिकुड़ता है। इस तरह हम लोगों ने देखा कि जो हार्ट होता है वो सिर्फ 0.4 की जो अवधि होती है इस अवस्था में ही ये कार्य करता है और बाकी का जो 0.4 समय होता है उस अवस्था में आराम करता है। इसीलिए मैंने कहा आपसे कि हृदय जो होता है जितना काम करता है उससे कहीं ज़्यादा आराम करता है। तो कैसे आराम करता है? उससे ज़्यादा, जितना काम करता है उससे ज़्यादा आराम कैसे करता है? जैसे मान लीजिए कि सिर्फ अगर नीले को हम लोग देखें तो यहाँ से लेकर के यहाँ तक की अवधि जो होती है वो इसके फैलने की अवस्था होती है, यानी कि ये यहाँ तक कोई काम नहीं कर रहा है, सिर्फ 0.3 सेकेंड के लिए काम कर रहा है। अगर इसको हम लोग मिनट में समझें तो सिर्फ 3 मिनट काम कर रहा है और 5 मिनट आराम कर रहा है। हम लोगों का नीलय जो है 3 मिनट काम कर रहा है और 5 मिनट आराम कर रहा है। और जो अलिंद होता है, अलिंद सिर्फ 1 मिनट काम कर रहा है और 7 मिनट जो है आराम कर रहा है। इस तरह हम लोगों का जो हृदय होता है जितना काम करता है उससे ज़्यादा आराम करता है। इसके वजह से जो उसकी मांसपेशियां होती हैं वो थकती नहीं हैं। इसीलिए हृदय जो है हमेशा जिंदगी भर धड़कता रहता है। हृदय की मांसपेशियां इसलिए नहीं थकती क्योंकि वो जितना काम करती हैं उससे ज़्यादा आराम करती हैं। लेकिन अगर हम लोगों के मस्तिष्क की मांसपेशियों को देखा जाए तो वो जब काम करती हैं तो काम की अवस्था में वो कभी आराम नहीं करती, इसलिए हम लोगों की मस्तिष्क की जो मांसपेशियां होती हैं बहुत जल्दी थक जाती हैं। आइए आप समझते हैं हृदय की ध्वनियों के बारे में। तो हृदय की जो ध्वनियाँ होती हैं 2 तरह की ध्वनियाँ होती हैं। हम लोगों के हृदय से 2 ध्वनियाँ निकलती हैं। एक जो ध्वनि होती है इसे हम लोग लब बोलते हैं, LUBB, लब की ध्वनि। और जो दूसरी ध्वनि होती है इसे हम लोग डब बोलते हैं, DUB, डब। तो जो लब की ध्वनि होती है जब हम लोगों का कस्पिड वाल जब बंद होते हैं, बाइकस्पिड वाल और ट्राइकस्पिड वाल दोनों जब बंद होते हैं तो ये ध्वनि उत्पन्न होती है। यानी कि ये कस्पिड वाल के बंद होने पे, कस्पिड वाल के बंद होने पर ये हम लोगों के हार्ट में ये ध्वनि उत्पन्न होती है, लब की ध्वनि। और जो डब की ध्वनि होती है ये सेमीलूनर वाल के बंद होने पे उत्पन्न होती है। सेमीलूनर वाल के बंद होने पर ये ध्वनि उत्पन्न होती है। तो दो ध्वनियाँ उत्पन्न होती हैं, लब और डब। लब की जो ध्वनि उत्पन्न होती है वो कस्पिड वाल के बंद होने पे और डब की ध्वनि जो है सेमीलूनर वाल के बंद होने पर उत्पन्न होती है। 2 ध्वनियाँ होती हैं हम लोगों के हार्ट में। अब हम लोग समझते हैं कि इस लब और डब की ध्वनि को हम लोग कैसे सुन सकते हैं। तो लब और डब की जो ध्वनि होती है यानी कि जिसको हार्ट साउंड बोलते हैं, इसको हम लोग स्टेथोस्कोप द्वारा सुन सकते हैं। स्टेथोस्कोप के द्वारा हम लोग इस ध्वनि को सुन सकते हैं। स्टेथोस्कोप को हम लोग आला बोलते हैं। जो डॉक्टर लोग अपने गले में लटकाए रहते हैं आला, उसी को हम लोग स्टेथोस्कोप भी बोलते हैं और आला भी बोलते हैं। तो इसी आला के द्वारा हम लोग लब और डब की ध्वनि सुन सकते हैं। जब हम लोग ब्लड प्रेशर पढ़ रहे थे तो उसमें हम लोगों ने देखा था कि एक यंत्र होता है जिसके द्वारा से ब्लड प्रेशर मापा जाता है। तो उस यंत्र का भी नाम होता है, उस यंत्र का नाम है स्फेग्नोमैनोमीटर। तो स्फेग्नोमैनोमीटर के द्वारा बीपी चेक किया जाता है और स्टेथोस्कोप के द्वारा जो है हृदय की ध्वनियों को चेक करते हैं। तो और ये स्टेथोस्कोप जो होता है व्यतिकरण के सिद्धांत पे कार्य करता है। व्यतिकरण के सिद्धांत पर कार्य करता है। व्यतिकरण के सिद्धांत पर कार्य करता है। और जो स्फेग्नोमैनोमीटर होता है ये बर्नौली के सिद्धांत पे कार्य करता है। बर्नौली के सिद्धांत पर। तो जो दोनों यंत्र होते हैं दोनों का जो कार्य करने का जो सिद्धांत होता है दोनों का अलग होता है। यानी कि आला जो होता है वो व्यतिकरण के सिद्धांत पे कार्य करता है और स्फेग्नोमैनोमीटर जो होता है बर्नौली के सिद्धांत पे कार्य करता है। तो व्यतिकरण और बर्नौली का सिद्धांत ये क्या होते हैं?
इसे आप लोग कमेंट में लिख सकते हैं। कमेंट में लिख के बताइए कि ये दोनों सिद्धांत क्या होते हैं। अब हम लोग लास्ट में समझते हैं कि फर्स्ट साउंड ऑफ लाइफ क्या होता है, यानी कि जीवन की पहली ध्वनि क्या होती है। तो जीवन की जो पहली ध्वनि होती है वो भ्रूण में उत्पन्न होती है। भ्रूण जब 1 महीने का हो जाता है तो उसी समय भ्रूण में हार्ट बन के तैयार होता है, और जब हार्ट बन जाता है तो हार्ट में सबसे पहली जो धड़कन होती है वहाँ पे सुनाई पड़ती है। इसी को हम लोग फर्स्ट साउंड ऑफ लाइफ कहते हैं, यानी कि जीवन की पहली ध्वनि। जीवन की पहली ध्वनि भ्रूण में हार्ट बनता है तो हार्ट से जो आवाज़ निकलती है धड़कने की, उसी को हम लोग कहते हैं जीवन की पहली ध्वनि।